नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही कमाल की ट्रिक बताने वाला हूं, जिसकी मदद से आप अपनी पुरानी भी किसी भी बैटरी को जो 5 साल से अधिक पुरानी है उसको भी रिपेयर कर सकेंगे। और इस बैटरी की मदद से आप दोस्तों घर की लाइट जला सकेंगे। तो दोस्तों अब इसको किस तरह से रिपेयर करना है आपको इस वीडियो में देख लेना है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि बैटरी टोटली ख़राब हो चुकी है। दोस्तों यदि आप कोई भी नई बैटरी लेकर आएंगे तो उसमें जो टोटल आउटपुट वोल्टेज रहेगा वो 12 वोल्ट से अधिक रहेगा, पर आप दोस्तों जैसा कि इसमें देख रहे हैं इसमें 6 वोल्ट है। यदि आप दोस्तों इसको ज़रा रेतमाल से घिसेंगे तो दोस्तों जो इसकी कॉइल टर्मिनल्स हैं उनमें से जो कार्बन रहेगा वो निकल जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो वोल्टेज आउटपुट हमें मिल रहा था वो थोड़ा बहुत बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले आपको बाज़ार से 5 या 10 रुपये का रेतमाल ख़रीद कर लाना है और इसकी कॉइल टर्मिनल्स को दोस्तों अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, जिसकी वजह से कोई भी कार्बन कॉइल टर्मिनल्स पर लगी ना रहे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने इसको साफ़ कर लिया है। अब मैं आपको फ़र्क बताऊंगा कि पहले क्या फ़र्क था और अब क्या फ़र्क है इसमें। अब हम दोस्तों फिर से मल्टीमीटर उठाते हैं और इसको डीसी पर सेट करके इसकी पूरी रीडिंग बताते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं जो रीडिंग पहले 6 वोल्ट आ रही थी अब वो बढ़ के 7 वोल्ट हो चुकी है। अब दोस्तों अब मैं आपको वीडियो के आगे ये बताऊंगा इसको किस तरह से पूरी तरह से रिपेयर करना है, जिसकी मदद से हम दोस्तों इन्वर्टर में लगाकर जो छोटा इन्वर्टर आता है उसके साथ इसको कनेक्ट करके एलईडी स्ट्रिप जला सकेंगे। दोस्तों अब आपको दोस्तों क्या कर लेना है, सबसे पहले इसके 6 कैपों को ओपन कर लेना है। दोस्तों ये ऊपर आप कैप देख रहे हैं इसको आपको पेंचकस की मदद से ओपन कर लेना है। दोस्तों इसमें 6 सेल रहेंगी, एक साइड 3 रहेंगी और दूसरी साइड भी 3 रहेंगी। दोस्तों जो हर एक सेल है वो 2 बोल्ट से बनती है। इस तरह से दोस्तों ये पूरा 12 बोल्ट बनाती है। यदि दोस्तों ये 12 बोल्ट से कम बनाने लगे तो जैसे कि कार की बैटरी है तो कार स्टार्ट नहीं होगी। दोस्तों आप जैसा कि देख रहे हैं इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो सबसे पहले आप बाज़ार से 10 रुपये की डिस्टिल्ड वाटर की बोतल ख़रीद कर लाएंगे और इसके हर एक कैप में भर देंगे। दोस्तों जैसा कि आप मेरा ये चैनल देख रहे हैं जिसका नाम है एचआर रोबोटिक्स, इस चैनल पर मैं कमेंट पर वीडियोस बनाता हूं। यदि आप कोई मुझे कमेंट करते हैं तो कुछ ही समय में मैं आपके लिए वीडियो तैयार कर दूंगा। जैसा कि दोस्तों ये मेरे सब्सक्राइबर से कमेंट आया था कि भैया हमें एक इन्वर्टर बना कर दिखाइए जो एक हमारी पुरानी बैटरी है उसकी मदद से चल सके। दोस्तों अभी मैं आपको इन्वर्टर आगे वाली वीडियो में बनाकर दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको एक बैटरी रिपेयर करके दिखा रहा हूं जिससे हम इस इन्वर्टर को चला पाएंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरह से ही आपको इसके ऊपर पानी भर लेना है कि ये ऊपर तक बिल्कुल भर जाए। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमने 3 सेलों में पानी भर दिया है। इसके बाद बची हुई 3 जो सेल हैं उनमें भी आपको पानी भर लेना है। इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो मीठा सोडा हम यूज़ करते हैं खाने में उस सोडे का हम इसमें बैटरी में यूज़ करेंगे रिपेयर करने के लिए। दोस्तों सिंपली हमको क्या करना होगा, जो पूरी बैटरी है ना उसमें पहले हमको पानी भर लेना है। देख लेना है कि जो पानी की मात्रा है वो पूरी होना चाहिए, पूरी होगी तभी दोस्तों आप इस बैटरी को रिपेयर कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों हम इसको फिर इस पर चार्जिंग पे लगाएंगे। फिर चार्जिंग पे लगाने के बाद इसमें मीठा सोडा डालेंगे। तो दोस्तों अभी हम क्या कर रहे हैं, इस बैटरी में पानी भर रहे हैं। तो दोस्तों कुछ ही समय बाद इस बैटरी में पानी भराना पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने इस 6 कैपों में पानी भर दिया है। जो लास्ट वाला है उसमें थोड़ा कम पानी है तो उसमें थोड़ा और पानी हम डाल देंगे बाद में। अब आपको दोस्तों इसको ज़रा साफ़ कर लेना है, जो भी ऊपर इसके कचरा होगा वो निकल जाना चाहिए। और बाद में दोस्तों हम इसमें मीठा सोडा का यूज़ करके इसके कचरे को बाहर निकाल देंगे। तो दोस्तों अब इसके बाद आपको क्या करना है कि जो एक कैप छूट गया था उसमें पानी भर लेना है। और जो आप इन्वर्टर यूज़ करते हैं, कोई भी ट्रांसफार्मर हो सकता है 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर, या कोई भी अच्छा चार्जर हो सकता है जो इस बड़ी बैटरी को रिपेयर चार्ज कर सके दोस्तों, उसके साथ इसको कनेक्ट कर देना है।
1 से 2 घंटे तक आप दोस्तों जैसे ही चार्ज करने रखेंगे इसको, तो जो बैटरी के ऊपर कैप्स हैं उनमें बबल्स फॉर्म होने लगेंगे। यदि दोस्तों बबल्स फॉर्म नहीं होते, इसका मतलब है कि वो सेल है वो ख़राब हो चुकी है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने इसको इन्वर्टर के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब इसके दोस्तों जो 6 कैप हैं उनको हम देखेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो सेल हैं उनमें बबल्स फॉर्म नहीं हो रहा है, मतलब कि सेल में हमें सोडा डालना ज़रूरी है। एक बार और दोस्तों आप देख लीजिए, इनमें बबल्स फॉर्म नहीं हो रहे हैं तो दोस्तों थोड़े थोड़े हो रहे हैं। तो अब आपको क्या करना है, घर से मीठा सोडा उठाना है और थोड़ा थोड़ा इनके अंदर डाल देना है। दोस्तों आपको एक बात का ख्याल रखना है कि इसमें आप ज़्यादा सोडा नहीं डालेंगे, क्योंकि जो अंदर इसकी सेल रहती हैं, यदि आप इसमें ज़्यादा सोडा डाल देंगे तो वो ख़राब हो जाएंगी। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, सोडा डालने के बाद इसमें एक रिएक्शन उठ रही है, जिसकी मदद से जो अंदर की सेल है वो साफ़ हो रही है और वो रिएक्शन करेगी तो बैटरी चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से आपको 6 जो कैप हैं उनके अंदर मीठा सोडा डाल देना है और दोस्तों इसको आपको चार्जिंग पर लगा के रखना है। 5 से 6 घंटे के बाद दोस्तों जो बैटरी रहेगी वो फुली चार्ज हो जाएगी। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, अब मैंने जो इन्वर्टर था उसको हटा दिया है। अब आपको मैं फिर से मीटर दिखाऊंगा, जिसमें मैं आपको इसकी टोटल रीडिंग बताऊंगा। यह दोस्तों मीटर, इसको मैंने डीसी पर सेट कर लिया है। अब आप इसकी वोल्ट रीडिंग देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, ये 13 वोल्ट तक हो चुकी है, मतलब हमारी बैटरी रिपेयर हो चुकी है। ये दोस्तों छोटा सा इन्वर्टर है, अमेज़ॉन पर अवेलेबल है। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, इसको ख़रीदना चाहते हैं तो आप नीचे क्लिक करके इसको ख़रीद सकते हैं। दोस्तों 150 वाट का इन्वर्टर है दोस्तों, इससे आप 150 वाट तक बिजली यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने इस वीडियो में बैटरी को रिपेयर करना सीखा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।